नमस्कार। आज के इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम पढ़ेंगे वंडरवाल आकर्षण बल यानी वंडरवाल फोर्सेस फ्रॉम बीएससी पार्ट फर्स्ट पेपर सेकंड यानी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री यूनिट। वंडरवाल फोर्सेस, द वंडरवाल फोर्सेस टू एक्सप्लेन सॉलिड लिक्विड एंड गैस स्टेट ऑफ मेनी सब्सटेंस एंड देयर स्ट्रक्चरल कैरेक्टरिस्टिक नेचर ऑफ बॉन्ड लाइक कोवलेंट आयनिक एज वेल एज मेटेलिक बॉन्ड्स are frequently used. However, there are large number of systems which do not fit into these categories. For example, like noble gases, where atoms are spherical, symmetrical, and incapable of forming any of the above mentioned bonds. These existence of liquid or solid state above absolute zero temperature clearly indicate that there are some forces between the adjacent atoms, which brings about condensation and crystallization in the noble gases, which appears that the monoatomic molecule of noble gases are held in a close packed arrangement in the crystals lay an attractive forces known as van der Waals forces. यानी बहुत से अणु की ठोस द्रव या गैसीय अवस्थाओं उनकी संरचनाओं की व्याख्या उनमें उपस्थित आयनिक सहसंयोजक तथा धात्विक बंधों के साथ अन्य बलों पर भी निर्भर करती है। उदाहरण के लिए उत्कर्ष गैसों के परमाणु वृत्ताकार और सहसंयोजक आयनिक तथा धात्विक बंध बनाने में असमर्थ होते हुए भी ठोस या द्रव अवस्थाओं में हो सकते हैं। ठोस या द्रव अवस्थाओं का अस्तित्व यह स्पष्ट इंगित करता है कि निकटवर्ती परमाणुओं के मध्य किसी प्रकार के बल आवश्यक उपस्थित होने चाहिए जिससे कि उत्कर्ष गैसों में संघनन और क्रिस्टलीकरण होता है। अतः उत्कर्ष गैसों के एकल परमाणु अणु क्रिस्टल में एक विशेष आकर्षण बल द्वारा परस्पर आकर्षित रहते हैं। इस प्रकार के बलों को वैन डेर वाल्स बल कहते हैं। इंटरमोलिकुलर फोर्सेस मे बी अट्रैक्टिव और रिपल्सिव। सर वैन डेर वाल्स फोर्स Dutch was the first to postulate intermolecular forces in developing a theory to account for properties of real gases. The van der Waals forces included London forces, dipole-dipole forces, dipole-induced dipole forces, and the other forces are ion-dipole interaction, ion-induced dipole interaction, and hydrogen bond. The first one is London forces, which is also known as dispersion forces. These arise from temporary variation in electron density in atoms and molecules. At any instant, the electron distribution may be asymmetrical and hence produce an intensely dipole. This can cause an induced transient dipole in the neighboring molecule and cause the molecules to be attracted, which is shown in the diagram. Means the London forces, the solid and liquid state of nonpolar molecules like FCl2, H2O, O2, N2, CH4, CO2, the basis of any of interaction mentioned above to account for the attractive force between the molecules. London postulated another type of interaction force which is London, known as London forces. Positive and negative, like neon gas, of molecule consist, then the molecule completely become nonpolar if electron cloud of these molecules slightly disturbed from the nucleus, then the molecule get polarized, and then polarized molecule induce a dipole in another nonpolar molecule, and this type of attraction is known as London forces. दो आकर्षण बलों अध्रुवीय अणुओं के मध्य उपस्थित होता है। गैसों के ठोस व द्रव अवस्थाओं को समझाने के लिए लंदन नामक वैज्ञानिक ने इन अणुओं के मध्य आकर्षण बलों को प्रतिपादित किया जिसे लंदन फोर्सेस कहा जाता है। इन अणुओं में विपरीत आवेश एक दूसरे के इतने कंसाइड समापित होते हैं कि अणु पूर्ण रूप से अध्रुवीय होता है। यदि इन अणुओं का इलेक्ट्रॉन अब नाभिक से थोड़ा सा भी विचलित हो जाए तो अणु ध्रुवित हो जाता है। तब यह ध्रुवीय अणु अपने निकट के अध्रुवीय अणु को ध्रुवित करता है और उनके मध्य आकर्षण बल उपस्थित हो जाता है। The magnitude of dispersion, the cylindrical space of n pentane has greater surface area
Hence, N pentane has greater London forces. The spherical force shape of neopentane has a lesser surface area, so it has lesser London forces. इस प्रकार का आकर्षण ध्रुवीय अणु के विपरीत ध्रुवों के मध्य उपस्थित होते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव। ध्रुवीय अणु के अणु जैसे HF, NH3, HCl, OF2 परस्पर इस प्रकार व्यवस्थित हो जाते हैं कि दो अणुओं के विपरीत आवेश युक्त सिरे निकट आ जाते हैं, जैसा कि निम्नलिखित चित्र में बताया गया है। आयन द्विध्रुव आकर्षण की अपेक्षा द्विध्रुव आकर्षण पर दुर्बल होता है तथा दो द्विध्रुवों के मध्य दूरी बढ़ने पर आकर्षण में कमी हो जाती है। आयन द्विध्रुव आकर्षण के समान यह आकर्षण भी दिशात्मक होता है, इट इज डायरेक्शनल। यह आकर्षण जल और HF जैसे ध्रुवीय अणु में अणुओं के संगुणन और हाइड्रोजन बंध के लिए उत्तरदायी होता है। इस आकर्षण की खोज किजम नामक वैज्ञानिक ने की थी, इसीलिए इसका नाम किजम बल भी कहा जाता है। द थर्ड फोर्स इज डायपोल इंड्यूस्ड डायपोल। दिस ऑपरेटर बिटवीन पोलर मॉलिक्यूल हैविंग परमानेंट डायपोल एंड द मॉलिक्यूल्स हैविंग नो परमानेंट डायपोल, द पोलर मॉलिक्यूल इंड्यूस ए डायपोल इन द नेबरिंग नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स। दिस इंट्रैक्शन एनर्जी डिपेंड्स ऑन सो डायपोल मूवमेंट ऑफ पोलर मॉलिक्यूल। यदि किसी अध्रुवीय अणु को एक आयन के संपर्क में लाया जाए तो आयन अध्रुवीय अणु इलेक्ट्रॉन अभ्र को विकृत कर देता है और अणुओं को ध्रुवित करता है। ऑक्सीजन गैस कैन डिजोल्व इन वाटर बिकॉज द परमानेंट डायपोल इन वाटर कैन इंड्यूस ए डायपोल इन ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स। नॉन पोलर आयोडीन डिजोल्व इन पोलर इथेनॉल ड्यू टू डायपोल इंड्यूस डायफोर्सेस। इसी प्रकार आयन एवं अणुओं के विपरीत आवेश सिरों के मध्य आकर्षण उत्पन्न हो, जैसा कि Na और Cl में बताया गया आपके पास। सो दीज इंट्रैक्शन आर डिपेंड अपॉन द चार्ज एंड द साइज ऑफ द आयन एंड द मैग्नीट्यूड डायपोल मोमेंट ऑफ पोलर मॉलिक्यूल्स। दीज डायग्राम शोज द हाइड्रेशन ऑफ सोडियम आयन एंड दिस इज द हाइड्रेशन ऑफ क्लोराइड आयन। Thank you very much.